हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू सोशल साइंस क्लास। प्रीवियसली वी हैव डिस्कस्ड अबाउट हाफ ऑफ द चैप्टर ऑफ आवर कंट्री इंडिया। इस चैप्टर को हमने करीब आधा पढ़ लिया था। अब इसके आगे का नेक्स्ट पोर्शन हम पढ़ेंगे। वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द डिफरेंट dimensions of India, okay, different details of India, and we have and we will revise this chapter just a little and then we will move forward, okay. So in this you can see here, this is the map of India, and in this map different dimensions हमने discuss की थी, that is the length of western most point and eastern most point, okay, it was about 2900 kilometer, and the length between north and south it was 3200 kilometers. So India is India has length more in north south than in east and west. And here is one more thing, that the Tropic of Cancer cuts India into almost two equal parts. From here this cuts India, this is the location of Tropic of Cancer. So Tropic of Cancer has a value of 23 degree and half minute, okay, north. North mention करना बहुत जरूरी है, because north describes that it is in northern hemisphere or it is in southern hemisphere. So Tropic of Cancer passes through India and divides India in almost two equal parts. The latitude of Tropic of Cancer is 23 degree and half minute north. India lies in tropical region because from 0 degree, that is equator, to Tropic of Cancer, the area is called tropical region, and this is for same for southern hemisphere. जिस तरीके से northern hemisphere में होता है 23 and half degree north, उसी तरीके से ये south में भी होता है, but in the south ट्रॉपिक ऑफ कैंसर नहीं होता है. दिस हैज द नेम ऑफ दिस लाइन इज ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन. सो द एरिया बिटवीन ट्रॉपिक ऑफ कैंसर एंड ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन इज कॉल्ड ट्रॉपिकल रीजन. सो नाउ वी विल मूव टू नेक्स्ट मैप ऑफ इंडिया. So this map is political map. In this map different states of India and states with union territories isme dikhai gayi hain. Here is one thing to notice, that Telangana which was previously in the Andhra Pradesh became a new state in 2014. You can see here, this is Telangana, this is newly formed state, okay. पहले क्या होता था, पहले ये पूरा पार्ट जो है आंध्र प्रदेश में ही आता था, but now Telangana is a different state and Andhra Pradesh is also a different state, okay. And here you can see recently, अभी कुछ ही टाइम पहले
जम्मू एंड कश्मीर जो कि एक स्टेट हुआ करता था दूसरी स्टेट्स की तरीके से, तो जम्मू एंड कश्मीर को एक यूनियन टेरिटरी बना दिया है. हियर दिस इज जम्मू एंड कश्मीर यूनियन टेरिटरी. ओके, यूनियन टेरिटरी एंड लद्दाख द रिमेनिंग पोर्शन ऑफ प्रीवियस जम्मू एंड कश्मीर स्टेट, द रिमेनिंग पोर्शन इज लद्दाख. ओके, सो लद्दाख इज ऑल्सो अ यूनियन टेरिटरी एंड जम्मू कश्मीर इज ऑल्सो यूनियन टेरिटरी. वट इज यूनियन टेरिटरी? यूनियन टेरिटरी वो होती है जहाँ पे एडमिशन जो उसका एडमिनिस्ट्रेशन होता है दैट इज अंडर टोटल कंट्रोल ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट. सेंट्रल गवर्नमेंट सारा एडमिनिस्ट्रेशन देखती है, वही इनको चलाती है. सो दीज आर यूनियन टेरिटरीज इन इंडिया. हियर यू कैन सी दादर एंड नागर हवेली एंड हियर दिस इज दीव एंड दमन. हियर यू कैन ऑल्सो सी दिस इज पुदुचेरी, दिस इज ऑल्सो यूनियन टेरिटरी. ओके, देर आर अबाउट ऑलमोस्ट ऑल द फिजियोलॉजिकल फीचर्स ऑफ लैंड आर फाउंड इन इंडिया. एंड इफ यू टॉक अबाउट डिफरेंट different states and union territories, so there are at present time there are 28 states hain and 8 union territories hain. theek hai, 28 states and 8 union territories. and this Daman and Diu एंड दादर एंड नागर हवेली इन दोनों को मर्ज करके एक यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है. एंड हियर यू कैन सी दिस इज पुदुचेरी, दिस इज ऑल्सो अ यूनियन टेरिटरी. नाउ वी विल स्टडी अबाउट फिजिकल डिविजन्स ऑफ इंडिया. हम जो इंडिया के फिजिकल डिवीजन हैं उसके बारे में स्टडी करेंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल वी सी द मैप. यस, यू कैन सी हियर यू कैन सी दैट इन द नॉर्थ साइड ऑफ इंडिया स्टार्टिंग फ्रॉम नॉर्थ वेस्ट टू नॉर्थ ईस्ट देयर इज हिमालय माउंटेन. दीज आर हिमालय माउंटेन रेंज. यू कैन सी हियर इन हिमालय देयर इज highest peak in the world which is Mount Everest. Height of Mount Everest is 8,848 meters high hota hai ye. And still the Himalayan mountains are growing. Ye abhi bhi grow kar rahe hain. Inki height dheere dheere badh rahi hai. So this is the location of Himalayan mountains. Himalayan mountains have three ranges. Here you can see this is Greater Himalaya. Okay, इसको Greater Himalaya कहते हैं. ये North Most में होता है. And then comes Lesser Himalaya. Here this range is Lesser Himalaya. इसकी height comparatively कम होती है, but जो Greater Himalaya है उसकी height maximum होती है. And then comes Shivalik Range. Here this is Shivalik Range. So after Shivalik Range plains start हो जाते हैं बनने. जो भी rivers, जो भी silt या जो भी material अपने साथ बहा कर लाती हैं, they deposit these silt or materials in these northern plains. You can see here northern plains are formed by tributaries of Ganga, Brahmaputra and Indus River. This is also included. Okay, and north ke jo plains hote hain ye, these are very fertile
एग्रीकल्चर्स यहाँ पे बहुत अच्छा होता है एंड मोस्ट ऑफ द जो पीपल हैं उनका लिवलीहुड एग्रीकल्चर से ही चलता है. हियर यू कैन सी द अरावली रेंज. अरावली रेंज आर वन ऑफ द मोस्ट ओल्डेस्ट माउंटेन इन द वर्ल्ड एंड पीक्स ऑफ द अरावली माउंटेन्स आर हाईली इरोडेड. बहुत ज़्यादा ये इरोड कर चुके हैं ड्यू टू डिफरेंट कंडीशंस ऑफ वेदरिंग और मैनी फैक्टर्स. दिस इज रिवर गंगा एंड दिस इज यमुना. यमुना गंगा के साथ जो इलाहाबाद का संगम तट है वहां पर जाकर मिल जाती है. ओके एंड दिस गंगा कम्स फ्रॉम ग्लेशियर विच इज कॉल्ड गंगोत्री एंड यमुना फ्रॉम यमुनोत्री. बोथ ऑफ दीज आर लोकेटेड इन उत्तराखंड. इनकी लोकेशन उत्तराखंड में है एंड द हेड वाटर ऑफ गंगा विच इज कॉल्ड भागीरथी. जब यहाँ से निकलती है गंगा देन इट इज कॉल्ड भागीरथी. ओके यहाँ पे इसको गंगा नहीं कहते हैं, भागीरथी. ओके सो यहाँ पे इसको गंगा नहीं कहते हैं बट वेन गंगा मीट्स विद अलकनंदा रिवर दैट इज भागीरथी मीट्स विद अलकनंदा रिवर देन इट फॉर्म्स गंगा. ओके एंड देयर इज अ प्लेस इन उत्तराखंड नेम्ड रुद्रप्रयाग. इन दिस गंगा एंड यमुना का जो कन्फ्लुएंस होता है वो इसी प्लेस पर होता है. ओके एंड हियर द रिवर इज ब्रह्मपुत्रा. ये पूरा इधर से घूम के आती है और यहाँ बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है एंड हियर इट फॉर्म्स सुंदरवन डेल्टा. यहाँ पे एक ट्री पाया जाता है सुंदरी ट्री. सो उसी सुंदरी ट्री के नाम पर यहाँ पर इसको सुंदरवन नाम दिया गया है. एंड दिस इज द प्लेस फॉर मैंग्रोव फॉरेस्ट. मैंग्रोव के जो फॉरेस्ट होते हैं उनके लिए ये एक आइडियल प्लेस है. एंड हियर यू कैन सी दिस इज डेक्कन प्लेट्यू द होल पोर्शन. दिस ट्राइंगुलर पोर्शन इज कॉल्ड डेक्कन प्लेट्यू एंड ये जो है ये इसकी एक्सटेंशंस हैं यहाँ तक, बल्कि यहाँ तक एक्सटेंशन जाती हैं. बट डेक्कन प्लेट्यू इज दिस. देर आर टू मेन रिवर विच फ्लोज westward. First is Narmada River. First of all, it is this. Yes. This is Narmada River. You can see this. And this is Tapi River. So these two rivers are westward flowing. And rest of the river like Mahanadi, Krishna, Kaveri, these are eastward flowing river and these rivers deposit their water in the Bay of Bengal while Narmada and Tapi river deposit their water in Arabian Sea. Okay, ये Narmada and Tapi westward flow करती हैं and Mahanadi, Godavari, Krishna and Kaveri ये eastward flow करती हैं और बे ऑफ बंगाल में जाके डिस्चार्ज हो जाती हैं. द प्लेस वेयर अ रिवर मीट्स विद ओशियन और एनी अदर लार्जर वाटर बॉडी दिस इज कॉल्ड माउथ ऑफ दैट रिवर. माउथ क्या होता है, जब कोई रिवर किसी दूसरी वाटर बॉडी में मिलती है जाकर, किसी बड़ी वाटर बॉडी में जाके मिलती है, तो जिस प्लेस पे वो उस वाटर बॉडी में मिलती है दिस इज कॉल्ड माउथ, माउथ ऑफ रिवर. ओके here you can see Sri Lanka. This is Sri Lanka. Sri Lanka is separated from India by the Pak state. This is India
ये इंडिया का पोर्शन है एंड दिस इज श्रीलंका एंड दिस नैरो चैनल ऑफ वाटर इज कॉल्ड पाक स्ट्रेट. पाक इज पी ए एल के पाक पी ए एल के पाक स्ट्रेट. सो स्ट्रेट इज अ नैरोअर बॉडी ऑफ वाटर, एक बहुत ही पतला संकरा रास्ता होता है, दिस इज कॉल्ड स्ट्रेट बट इट इज ऑफ वाटर. लेकिन जब ये नैरो जो रास्ता होता है, अगर ये लैंड का होता है देन इट इज कॉल्ड इस्थमस, तब इसको इस्थमस बोलते हैं. अगर लैंड का पोर्शन है देन इट इज कॉल्ड इस्थमस एंड वाटर का पोर्शन है देन इट इज कॉल्ड स्ट्रेट. सो स्ट्रेट रेफर्स टू नैरो पैसेज ऑफ वाटर एंड इस्थमस रेफर्स टू नैरो पीस ऑफ लैंड दैट कनेक्ट्स टू लैंड बॉडीज. ओके, हियर इज वन थिंग टू रिमेंबर, यू कैन सी दैट हियर द कोस्टल एरियाज, दिस इज कॉल्ड वेस्टर्न घाट, जो अरेबियन सी के साइड से ये थोड़ा फ्लैट लैंड है, प्लेन है थोड़ा सा, एंड दिस इज वेस्टर्न घाट्स. वेस्टर्न घाट्स आर द माउंटेन्स दैट रन्स पैरेलल टू द कोस्ट ऑफ अरेबियन सी इन इंडिया एंड ईस्टर्न घाट्स, दिस इज द लोकेशन ऑफ ईस्टर्न घाट, दे रन parallel to the coast on the Bay of Bengal. ये ईस्टर्न घाट बे ऑफ बंगाल की साइड में होते हैं जबकि वेस्टर्न घाट अरेबियन सी की साइड में होते हैं. To the west of the western ghats and the east of eastern ghats lie the coastal plains. ये you can see these are coastal plains. लेकिन इनकी width बहुत ही कम होती है in comparison to northern plains or other land. You can see here, these are Andaman and Nicobar Island in Bay of Bengal and these are Lakshadweep Island in Arabian Sea. So, the coastal boundary of India, you can see this is about 7516, ये इतने किलोमीटर लंबी है. While the land boundary of India like this, okay, you can see here this land boundary, it is 15,200 kilometer. Okay, this is the boundary of India. This is coastal boundary and this is land boundary with other countries. Okay, so this is all about the chapter. We have discussed the chapter completely and now we will do exercise of this chapter. All of you have to write down the exercise in your fair book and usko aapko रिवाइज करते रहना है, क्योंकि रिवाइज नहीं करेंगे तो भूल जाएंगे. सो मेक अ हैबिट टू रिवाइज द चैप्टर्स दैट यू हैव रीड. सो दिस इज ऑल अबाउट द चैप्टर. ओके.